वालेकुम। मैं राजा मोहम्मद फ़ाज़ फ़ार टाइपिस्ट के नाम से मेरा चैनल है, जिसमें मैं बहुत सारी वीडियोज़ अपलोड करता हूँ और बहुत से भाइयों को मैं टिप्स देता हूँ कि आप अपनी टाइपिंग स्पीड किस तरह इंक्रीज़ कर सकते हैं। एक मैंने इस बाइक को तैयार किया है, मतलब 2 से 3 मंथ में ये बाइक बहुत अच्छी जगह, बहुत अच्छी स्पीड निकाल रहे हैं, जिसमें रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन ऑफिस के टेस्ट हो रहे हैं, जिसमें यूक्रेन और विद रशिया के कॉन्फ्लिक्ट वार जो तनाज़ा है, उस पे लेसन्स आ रहे हैं। कॉमन मतलब इनडेफिनेटली उसी पे आ रहे हैं लेसन सारे। तो सब भाइयों से गुजारिश है कि आप उसको करें और मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि वो लेसन कौन से हैं, मैं आपसे शेयर करूंगा इंशाल्लाह। और ये भाई ने उधर जाकर 91 की स्पीड निकाली है माशाल्लाह, अभी भाई टॉप पे जा रहे हैं और ये मेरे शागिर्द हैं और इनका नाम है रेहान अहमद खान। ठीक हो गया, ये ऑलरेडी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, ऑलरेडी ये 3 डिपार्टमेंट्स छोड़ चुके हैं सरकारी गवर्नमेंट के, क्योंकि इनके पास बहुत अच्छा बेनिफिट है, क्योंकि बहुत अच्छा स्किल है इनके पास, क्योंकि ये टाइपिंग स्पीड जो जानते हैं। इसलिए मैं इन भाइयों को भी, आप लोगों को मैं यही कहता हूँ कि आप अपनी टाइपिंग स्पीड करें और आप टाइपिंग स्पीड बनाएं और अपने मतलब के जो आपको डिपार्टमेंट अच्छा लगता है आप वो चूज़ करें। ठीक होगा। तो अभी पहले मैं आपको ट्रेलर दिखाऊंगा कि ये भाई किस तरह टाइपिंग करते हैं, फिर मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा कि मैंने इनको किस तरह ट्रेन किया है। ठीक है रेहान भाई, स्टार्ट कर दूँगा। ओके ओके। काफ़ी हो गया ऑलमोस्ट देख लें भाई, ये भाई ने निकाली है 97 की स्पीड निकाली है माशाल्लाह, अच्छी स्पीड निकाली है, क्योंकि ये भाई भी 2 से 3 मंथ इन्होंने हो गया छोड़ दिया है। आज काफ़ी अर्से बाद हम बैठे हैं और हमने टाइपिंग वगैरह की है। भाई ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप लोग इसको देख के कुछ कर सकें। देखें, ये निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, ये करना, क्योंकि आजकल जो कंपटीशन है वो बहुत टफ हो गया, क्योंकि कंपटीशन है वो बहुत टफ हो गया। ऑलमोस्ट हर लड़का 50-60 प्लस निकाल रहा है, क्योंकि जो 60 प्लस में आप आएंगे तो वो मज़ा नहीं है। इसलिए मैं आपको कहता हूँ आप कुछ टिप्स लेना करें, क्योंकि जब तक आप हम बेहतर से बेहतरीन की तरफ आना चाहते हैं, ना कि हम बेहतर से बदतर की तरफ जाएं। क्यों? क्योंकि हमने आगे जाना है, ना कि पीछे आना है। आप जिस तरह के आप बाइक में पेट्रोल डालते हैं तो बाइक चलता है, इसीलिए हर इंसान को उसके लिए उसको गाइडलाइन बहुत लाजमी है। क्योंकि आप एक ही लेसन को करते रहेंगे करते रहेंगे करते रहेंगे, आपकी स्पीड कभी भी नहीं बढ़ेगी। आप बेशक 2 साल से कर रहे हैं, 3 साल से कर रहे हैं, 4 साल से कर रहे हैं, आपकी स्पीड उधर ही रहेगी। क्यों? क्योंकि इसके लिए बहुत सारी टिप्स हैं कि आप किस तरह अपनी टाइपिंग स्पीड इंक्रीज कर सकते हैं। अब मैं इन भाइयों को मैं और भी मैंने बहुत से भाई ट्रेन किए, मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में लेके आऊँगा, उन भाइयों को भी शेयर करूँगा आपके साथ। इसलिए मैं आपको बार बार कहता हूँ, बार बार कहता हूँ, आप मेरी वीडियोज़ को प्रॉपर देखें और समझें मैं क्या कह रहा हूँ। मेरे कहने का मकसद ये है कि आप कॉमन वर्ड्स पे तवज्जो दें,
ना कि हार्ड लेसन पे तवज्जो दें। कॉमन वर्ड्स में लेसन पे आप तवज्जो देंगे तो आपकी टाइपिंग स्पीड इंक्रीज होगी। ठीक हो गया। और आजकल बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में जॉब भी आ रही हैं गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब खुली है इमरान खान की हुकूमत में, क्योंकि इससे जो पिछली हुकूमत थी उसमें बहुत सारी जॉब जो है ना वो सरकारी जॉब्स के हक में नहीं है, क्योंकि पिछले 5 सालों में बहुत कम जॉब्स आई हैं। इस टाइम जो इमरान खान का दौर है उसे उसकी दौर हुकूमत में बहुत सारी जॉब्स आई हैं, तो आपके लिए बहुत बड़ी बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि आप इसको हासिल करें और आप अपने पसंद का डिपार्टमेंट चूज़ करें। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में अगर आप होते हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट हो जाते हैं, आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं, आपको गवर्नमेंट हाउस मिलता है, आपको मेडिकल अलाउंस, मेडिकल ये वो सब कुछ। और इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप अपनी टाइपिंग करें और अच्छे से अच्छा बने। और यूडीसी के लिए भी कुछ डिपार्टमेंट्स में टाइपिंग इंक्लूड है कि वहाँ पर डायरेक्ट टाइपिंग होती है, जैसा कि मैं आपसे शेयर करूँगा। मैंने हाउसिंग एंड वर्क हो गया जिस तरह, और इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है जिसमें नेक्स्ट मंथ इंशाल्लाह क्रिएट हो जाएंगी, सीटें क्रिएट हो रही हैं यूडीसी की, एलडीसी की, यूडीसी की, और वहाँ पर डायरेक्ट टाइपिंग है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो गया, सब असिस्टेंट है, वहाँ पर पोस्ट है, वहाँ पर भी डायरेक्ट टाइपिंग होती है, डायरेक्ट अपॉइंटमेंट होती है। इस तरह बहुत से मतलब डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पर टेस्ट नहीं होता, डायरेक्ट टाइपिंग होती है। इसलिए मैं आप भाइयों से शेयर करता हूँ कि आप डायरेक्ट से डायरेक्ट टाइपिंग करें, जल्द से जल्द अपनी स्पीड को इंक्रीज़ करें। आज जिस भाई को जिधर कोई इशू आ रहा है वो मुझसे पूछ सकता है, मैं इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो उस भाई पे बनाऊंगा कि जिस भाई को कोई इशू आ रहा है, अगर 50 60 70 भी आप कहीं भी पे भी आपकी स्पीड डम करती है, रुक जाती है, तो मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि आप किस तरह अपनी टाइपिंग स्पीड इंक्रीज करेंगे। और बहुत सारी टिप्स दूंगा, अभी बहुत सारी टिप्स देना आपको बाकी है, जिससे आप 80 90 100 प्लस तो आप आराम से जा सकते हैं। थैंक यू सो मच।